अस्सलाम वालेकुम। आजकल नज़ला, ज़ुकाम, खांसी के बहुत ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। तो इससे कैसे बचा जाए? तो इससे बचने की जो तदबीर है उसमें ये है कि आप नीचे बच्चों को एक वेस्ट, अच्छी सी वेस्ट पहनाएं, और जैसे वार्मर्स होते हैं, और जब भी आप ठंडी हवा में उनको बाहर लेके जाएं, उनकी नाक को कवर कर लें, और उनको जो गर्म मशरूबात का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, ठंडे पानी वगैरह से इज्तनाब करें, आइसक्रीम से इज्तनाब करें, और जिसको फ्लू है उसको जो उससे आइसोलेट भी कर दें, और मास्क का इस्तेमाल करें, फ्रीक्वेंट हैंड वॉशिंग हो। और सबसे ज़्यादा ये कि अगर आपने अभी तक नमूनिया की वैक्सीन नहीं लगवाई हुई तो नमूनिया की वैक्सीन लगवाएं। अच्छा, इसमें ये कि जो हर खांसी है वो नमूनिया नहीं होती, तो आप पैनिक ना करें, और जब भी बच्चों को खांसी हो, कोई आप खांसी का शरबत दे सकते हैं। हल्का सा बुखार हो तो बुखार के लिए पैराडोल, ब्रोफीन दे सकते हैं। लेकिन अगर आपको लगे कि सांस लेने में उनको दुश्वारी हो रही है, या फीवर हाई ग्रेड हो गया, या उसकी सिचुएशन या कंडीशन बिगड़ती जा रही है, डिहाइड्रेशन हो रही है, तो फौरी तौर पे अपने डॉक्टर से रिव्यू करें। शुक्रिया।